हेलो दोस्त, आज हम लोग फिर से हैं अमोल गुलाटी चैनल के माध्यम से। आज हम लोग बात करेंगे खांसी के बारे में। जो भी व्यक्ति के खांसी नहीं ठीक हो रहा है, कृपया इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें। अगर इससे पहले आप लोग अमोल गुलाटी चैनल पे नहीं हो तो अमोल गुलाटी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। ठीक है, चलिए हम आज बात करेंगे खांसी के बारे में। बहुत सारा आदमी बोल रहे थे कि सर हमें खांसी नहीं ठीक होती है, अभी खांसी नहीं ठीक होती है। तो चलिए इसके बारे में हम आज बताएंगे। इससे पहले अगर सूखा खांसी हो तो सूखा खांसी के लिए हम आज बताएंगे कि अगर नहीं ठीक होता है तो हम आज लेकर के आए सूखा खांसी के बारे में बता रहे हैं। अभी जैसे बहुत सारा कफ सिरप खा लिए होंगे तो सब चीज़ छोड़िए और आज बात करेंगे हम एक नया कफ सिरप के बारे में। हम खांसी के लिए बेनाड्रिल कफ सिरप का उपयोग करेंगे 2 चम्मच 3 टाइम। साथ में मॉक्स 500 टैबलेट जो आते हैं वो हम यूज कर लेंगे कैप्सूल। और इसके अलावा सेट्रिजिन जो टैबलेट है वो हम 1 टैबलेट सवेरे और 1 टैबलेट शाम में खाएंगे। किसी भी प्रकार का अगर खांसी हो सूखा खांसी अगर किसी भी प्रकार का हो तो ये कफ सिरप और सेट्रिजिन और मॉक्स 500 दवा लगभग 5 दिन, कम से कम 5 दिन लेना ज़रूरी है। और किसी भी प्रकार की खांसी होगा तो ये 5 दिन दवा खाने के बाद ये हमको पूर्ण विश्वास है कि खांसी एकदम ठीक हो जाएगी। अगर खांसी ठीक हो जाएगी, अगर ये खांसी के बारे में आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। हर 5 दिन पर आने वाला वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। चलिए आज इसके बाद हम और सारी दवा के बारे में बताएंगे। ठीक है।